सुबह नहा रहे हो, बाथरूम बंद है और अचानक बूम। सोचा है अगर गीजर ब्लास्ट हो गया तो? बाथरूम एक क्लोज जगह होती है। जब गीजर ब्लास्ट होता है, प्रेशर बाहर निकलने का रास्ता नहीं मिलता और पूरी फोर्स सीधा इंसान पर पड़ती है। ब्लास्ट से सिर्फ मेटल नहीं उड़ता, 100 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा की स्टीम निकलती है। स्टीम बर्न्स नॉर्मल आग से ज्यादा डेंजरस होती हैं क्योंकि वो स्किन के अंदर तक जलाती हैं। इंडिया में ऐसे रियल केसेस हुए हैं जहां लोगों को सेकंड्स में सीरियस बर्न्स आए हैं, सिर्फ इसलिए क्योंकि गीजर ओल्ड था या प्रेशर वाल्व काम नहीं कर रहा था। तो नेक्स्ट टाइम जब गीजर ऑन करो, 1 सेकंड रुक के सोचो। गर्म पानी नहीं, प्रेशर सबसे ज्यादा खतरनाक होता है।